सुनना, मुझे देखो एक बात बतानी है। मेरे पास ना एक जादू शक्ति है। क्या बात कर रहा है? कौन सा जादू है तेरे पास? मुझे भी तो बता। रुक जा, अभी बताता हूँ देखो मैं। चल रुक जा, मैं देखो मेरा जादू बताता हूँ, देख। हाँ, भेड़िया। हाँ, चीता। अरे, तेरे को तो बहुत अच्छा जादू आता है। ये तू कैसे कर लेता है? एक और बता। तुझे पता है मैं तेरा भी रूप ले सकता हूँ। ये देख, मैंने तेरा भी रूप ले लिया। हाँ, तूने तो सच में मेरा रूप ले लिया। अबे, ये तेरे पास कौन सी शक्तियां हैं? अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करना।